सो गाइज़, अगर आप भी इस तरह का ट्रेंडिंग इंस्टाग्राम रील्स बनाना चाहते हैं जो कि बहुत ही ट्रेंड में चल रहा है इंस्टाग्राम पे, तो दोस्तों बहुत ही आसान तरीके से इस तरह का रील्स बना सकते हैं, वीडियो बना सकते हैं। ठीक है, बहुत ही आसान तरीका दोस्तों। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी बताऊंगा, बस वीडियो के अंत तक आप बने रहें। तो चलो शुरुआत करते हैं वीडियो को बिना किसी देरी के। सबसे पहले दोस्तों आपके स्क्रीन पर एक QR कोड दिखाई दे रहा होगा, ये BN QR कोड है। ठीक है दोस्तों, इसका स्क्रीनशॉट लेना है आपको। स्क्रीनशॉट लेने के बाद दोस्तों यहाँ पे अपना BN एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। ठीक है, ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको मिलेगा यहाँ पे स्कैन का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं दोस्तों आपका यहाँ पे कैमरा ओपन हो जाएगा। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करते हैं दोस्तों ये आपका गैलरी ओपन हो जाएगा। ठीक है, अब जो आपने स्क्रीनशॉट लिया होगा वो पहले नंबर पे आ जाएगा। सिंपली दोस्तों उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ लोडिंग होगा, और लोडिंग होने के बाद दोस्तों आपका यहाँ पे टेम्पलेट ओपन हो जाएगा। ठीक है, देख सकते हैं दोस्तों इस प्रकार से। अब यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं इस सॉन्ग में साउंड नहीं आ रहा है। ठीक है, मैंने बहुत सारे ऐसे वीडियो बनाए हैं जिसमें साउंड नहीं आ रहा है। तो दोस्तों बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि साउंड नहीं आ रहा है, तो मैं इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी बता दूंगा कि कैसे साउंड आएगा। तो दोस्तों इसके लिए पहले यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड का ऑप्शन है। पहले हम वीडियो यहाँ पे बना लेते हैं अपना। ठीक है, तो यहाँ पे डाउनलोड पे हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पे डाउनलोडिंग होना चालू हो जाएगा। ठीक है, डाउनलोडिंग होने के बाद दोबारा से यहाँ पे आपका गैलरी ओपन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ से अपना फ़ोटो लेंगे हम, और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे हमारा वीडियो बनकर तैयार हो गया है केवल एक क्लिक में। ठीक है, अब दोस्तों इसके बाद दोस्तों इससे यहाँ से एक्सपोर्ट कर लेंगे। यहाँ पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देंगे। तो इसी प्रकार से दोस्तों इस तरह का वीडियो बना सकते हैं आप आसानी से। अब दोस्तों बात आती है साउंड की, तो यहाँ पे पहले हम इसे डन कर देंगे। सो गाइज, अब बात आती है कि वीडियो पर साउंड कैसे लाएं। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पे आपको BN एप्लीकेशन दोबारा से ओपन कर लेना है। ठीक है, ओपन करने के बाद यहाँ पे प्लस वाला आइकन पे हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे, और इसके बाद दोस्तों अपने गैलरी से वो वाली वीडियो लेना है जिसको आपने बनाया है। ठीक है, उस पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पे हमारा वीडियो इंपोर्ट हो गया है BN एप्लीकेशन में। इसके बाद दोस्तों वीडियो के लास्ट में आएंगे और इसके हम एक्स्ट्रा पार्ट को डिलीट कर देंगे यहाँ से। ठीक है, अब हमारा यहाँ पे केवल वीडियो बचा है। ठीक है, अब इसके बाद दोस्तों मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है, उस पर आपको क्लिक करना है और वहाँ से ओरिजिनल सॉन्ग को डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे आपको प्लस वाला आइकन पे क्लिक कर देना है। इस पर यहाँ पे दोस्तों वीडियो पर क्लिक कर देंगे और जो आपने डाउनलोड किया है उसे यहाँ पे क्लिक कर देंगे उस पर। ठीक है, क्लिक करते दोस्तों वो भी वीडियो हमारा यहाँ पे इंपोर्ट हो गया है। अब इसे उठाकर हम अपनी उंगलियों से हम नीचे कर देंगे। ठीक है, बस इतना काम करना है आपको। उसके बाद डायरेक्ट यहाँ पे हम अपना वीडियो चालू करके दिखा देते हैं आपको। देखा दोस्तों, इसी प्रकार से आप आसानी से, अगर आपकी वीडियो में साउंड नहीं आ रहा तो इस प्रकार से आप आसानी से लगा सकते हैं। ठीक है, तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, और अगर कोई भी बात आपको समझ में नहीं आया तो कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, मैं जवाब जरूर दूंगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक पर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।